अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? ठीक हैं आप? आज हम केमिस्ट्री चैप्टर 2 10th का चैप्टर स्टार्ट करने लगे जो कि एसिड बेसिस और सॉल्ट्स के मुतालिक है। एज फार एज एसिड इज कंसर्न, एसिड इज डिराइव फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड एसिडस विच मीन्स सोअर इन टेस्ट। दीज सब्सटेंसेज हैव सोअर टेस्ट। फ्यू ऑफ द एसिड्स आर नोन टू अस। फॉर एग्जाम्पल, वी आर फेमिलियर विद एसिडिक एसिड, दैट इज विनेगर, इट हैज सोअर इन टेस्ट। लाइक वाइज बेसिस आर द सब्सटेंसेज विच आर बिटर इन टेस्ट। For example, we are familiar with soaps. Soap contains certain amount of NaOH in it. So, acid and bases are the substances which are normally used by us in our routine life, but they are the chemicals in actual. Likewise, salt is a chemical species which is formed by the combination of an acid and a base. Salt is a species which is formed by a combination of acid and a base. We know that when we combine an acid or a base, neutralization reaction occurs, so salt is formed. So we are starting with different concepts of acid. We are starting with concepts of acids and bases. As far as acid and bases are concerned, there are variety of concepts which are used to explain the nature of acids and bases. But at this level, we are going to discuss only three of those. First one is Arrhenius concept. Remember, according to Arrhenius concept, acid is a substance which has the ability to donate H positive ion in the medium. Or what is that medium? Normally it is aqueous medium. So we define acid as a species which has the ability to donate, to produce H positive ion in aqueous medium. For example, we talk about H2SO4. It is sulfuric acid. It has two ionizable hydrogens. Why it has two ionizable hydrogens? Because it have two polar hydrogens in it. So when it ionizes in aqueous medium, it produces 2H positive ion and sulfate ion. So according to Arrhenius concept, it is a substance which is capable of producing 2H positive ions. That is why we say it as an acid. Likewise, HCl, it is hydrochloric acid. When we ionize that in medium, that is water, it produces H positive ion and Cl negative chloride ion. So HCl, hydrochloric acid, due to production of one H positive ion, considered as an acid. Similarly, we talk about H3PO4. When we place it in aqueous medium water, it produces 3 H positive ion and phosphate ion PO4-3. Because of the production of 3 H positive ion in aqueous media, it is also acting as an acid. So what are acids? Acids are the substances which are capable of producing H positive ions in aqueous medium. What are acids? Acids are the substances which are capable of producing H positive ions in aqueous medium. Now remember, जब आप इन एग्जांपल्स पर नोटिस करते हैं तो HCl जो है वो एक H पॉजिटिव आयन जनरेट कर रहा है एक्वस मीडियम में, और इसके पास है भी एक ही H पॉजिटिव आयन। जितने H पॉजिटिव आयन कोई एसिड मीडियम में डोनेट कर सकता है, उसे हम उस एसिड की बेसिसिटी कहते हैं। वी यूज द टर्म बेसिसिटी ऑफ एसिड। व्हाट इज इट? इट इज द नंबर ऑफ आयनाइजेबल हाइड्रोजन आयंस दैट एन एसिड कैन प्रोड्यूस। Number of ionizable hydrogen ions. Number of ionizable hydrogen ions produced by an acid. It is called its basicity. Now, in these examples, HCl is producing one H positive ion. We call it as a monobasic acid. Why mono? Because it is producing H positive ion, only one H positive ion. So we are saying it as monobasic acid. अगर आप sulfuric acid को notice करते हैं, तो sulfuric acid में H2SO4 जब water में ionize होता है, तो वो 2H positive ion देता है। और जो substance या जो acid 2H positive ion देता है, हम उसे dibasic acid कहते हैं। तो we say that sulfuric acid is a dibasic acid. Similarly, H3PO4 phosphoric acid जब आइज हो रहा है तो वो 3H पॉजिटिव आइन दे रहा है। वो सब्सटेंस जो 3H पॉजिटिव आइन देता है, उसे हम
ट्राई बेसिक एसिड कहते हैं. सो बेसिसिटी ऑफ एसिड मींस द एबिलिटी ऑफ एच पॉजिटिव आयन डोनेशन. हाउ मेनी एच पॉजिटिव आयन एन एसिड कैन डोनेट. देयर आर सो मेनी एसिड्स अकॉर्डिंग टू दिस, दैट इज H2SO3 सल्फ्यूरस एसिड. फॉर एग्जांपल एसिटिक एसिड बिलोंग्स टू दिस क्लास. इट कैन एनालाइज ओनली वन एच पॉजिटिव आयन H3PO4 के साथ. H3PO3 फास्फोरस एसिड को हम काउंट करते हैं, ये 3 एच पॉजिटिव आयन दे सकता है. अब सवाल ये सबसे अहम होता है बीइंग अ स्टूडेंट कि जी एक एसिड कितने एच पॉजिटिव आयन डोनेट करेगा, इसका हमें पता कैसे चलेगा. रिमेंबर उसके लिए आपको उस एसिड का स्ट्रक्चर रिक्वायर्ड होता है. फॉर एग्जांपल अगर हम सल्फ्यूरिक एसिड का इलेक्ट्रॉन डॉट और क्लास स्ट्रक्चर नोटिफाई करते हैं तो हम उसे ऐसे लिखते हैं, हाइड्रोजन ऑक्सीजन सल्फर ऑक्सीजन डबल बॉन्ड देन ओ एंड एच. नाउ लुक एट दिस इलेक्ट्रॉन डॉट इन क्लास स्ट्रक्चर. वन थिंग इज वेरी डोमिनेंट दैट हाइड्रोजन इज अटैच्ड विद वन ऑफ द मोस्ट हाई इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट दैट इज ऑक्सीजन. व्हाट इज इलेक्ट्रो नेगेटिविटी? एबिलिटी ऑफ अ स्पीशी to attract the shared pair of electrons toward itself. और जब भी कोई सब्सटेंस किसी highly electronegative atom से अटैच होता है तो highly electronegative atom electron pair को अपनी तरफ खींच लेता है, उसकी वजह से उस पर आ जाता है partial negative charge और जो least electronegative atom होता है उस पर आ जाता है partial positive charge. यहां कह रहे हैं OH bond जो है उसमें oxygen की ज्यादा electronegativity की वजह से ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ खींच लेता है जिसकी वजह से हाइड्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है जबकि ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है. ऐसे सब्सटेंसेस जिनके अंदर पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव एंड्स मौजूद हो हम कहते हैं दीज आर पोलर बॉन्ड्स. और इफ हाइड्रोजन इज एंगेज्ड इन सच केस वी से दैट अ पोलर हाइड्रोजन इज अवेलेबल ओवर हियर. सो सल्फ्यूरिक एसिड के स्ट्रक्चर में अगर हम नोट करें तो एक पोलर हाइड्रोजन इस एंड पे है और एक पोलर हाइड्रोजन इस एंड पे है. बिकॉज जैसा ये वाला OH बॉन्ड है वैसा ही ये वाला OH बॉन्ड भी है तो हम कह सकते हैं कि सल्फ्यूरिक एसिड के पास दो पोलर हाइड्रोजन है. जब दो पोलर हाइड्रोजन हैं तो बेसिकली H पॉजिटिव आयन मीडियम में कितने डोनेट होंगे वो पोलर हाइड्रोजन होंगे. कोई भी सब्सटेंस जितने पोलर हाइड्रोजन रखता है उतने नंबर ऑफ H पॉजिटिव आयन को मीडियम में डोनेट करेगा. सो हम कहेंगे उसकी बुनियाद पर उसकी बेसिसिटी जो है वो डिस्क्राइब होगी. जैसे सल्फ्यूरिक एसिड के पास दो पोलर हाइड्रोजन अवेलेबल हैं, तो ये दोनों को दोनों डोनेट कर लेता है. नाउ लुक एट दिस स्ट्रक्चर ऑफ एसिटिक एसिड. अगर अजाई तौर पर इसके स्ट्रक्चर को आप देखें इसमें चार हाइड्रोजन नजर आते हैं. CH3 के साथ तीन हाइड्रोजन है और एक हाइड्रोजन इधर है. लेकिन अगर आप इसके स्ट्रक्चर को एडिटाइज करते हैं तो हम कहते हैं दिस इज CH3, दिस इज C डबल बॉन्ड O एंड दिस इज OH. नाउ लुक एट दिस स्ट्रक्चर. देयर इज अ वेरी स्मॉल इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस बिटवीन कार्बन एंड हाइड्रोजन. There is a very small electronegative difference between carbon and hydrogen, and this bond is considered to be non-polar because ये दोनों क्या हैं? Non-metals हैं. वैसे भी याद रखें, polar bond establish होता है between a high electronegative non-metallic species and a least electronegative non-metallic species. Carbon और hydrogen दोनों की electronegativity almost same है. Carbon की 2.5 है और hydrogen की 2.1 है. No as such air difference exists. अगर आप इस end पे देखें, यहाँ पर फिर OH बॉन्ड है, हाइड्रोजन 2.5 VN रखता है जबकि ऑक्सीजन की नेगेटिविटी 3.5 होती है. यहां सफिशिएंट इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस सजेस्ट करता है जो इस बॉन्ड को पोलर बना देता है. अब स्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो एसिटिक एसिड के पास चार हाइड्रोजन अवेलेबल हैं, लेकिन जब ये एनाइल होता है तो अपॉन आयनाइजेशन ये क्या करता है, CH3COO नेगेटिव प्लस H पॉजिटिव, सिर्फ ये वाला बॉन्ड ये ब्रेक करता है. जब ये वाला ब्रेक बॉन्ड ब्रेक होता है तो यहां पर सिर्फ एक एच पॉजिटिव आयन प्रोड्यूस होता है और ये पूरे का पूरा एसीटेट आयन हमें मिलता है. सो एसिटिक एसिड ऑल्दो हैज फोर हाइड्रोजन्स बट इट प्रोड्यूसेस ओनली वन एच पॉजिटिव आयन इन द मीडियम. व्हाई? बिकॉज इट हैज ओनली वन पोलर हाइड्रोजन, सो इट इज कंसिडर्ड एज अ मोनोबेसिक एसिड. लाइकवाइज अगर हम फॉस्फोरिक एसिड के स्ट्रक्चर पर जाते हैं तो इट्स स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस. अब इसके स्ट्रक्चर को हम नोटिस करें अगर तो तीन OH बॉन्ड यहां भी अवेलेबल है. ईच ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड इज पोलर एंड ड्यू टू द पोलैरिटी ऑफ ईच ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड व्हाट वी क्लेम दैट इट कैन आयनाइज इन द मीडियम, इट कैन आयनाइज इन द मीडियम, इट कैन आयनाइज इन द मीडियम. सो तीन पोलर OH बॉन्ड होने की वजह से
ये वाले तीन हाइड्रोजन मीडियम में अराइज हो सकते हैं और इन तीन की मीडियम में ऑक्सीडेशन की वजह से हम कहते हैं कि फॉस्फोरिक एसिड तीन एच पॉजिटिव आयंस मीडियम में दे सकता है, इसलिए ये एक ट्राइबेसिक एसिड है, राइट। सो बेसिसिटी इज डिटरमाइंड बाय एच पॉजिटिव आयंस डोनेशन पावर, जितने नंबर ऑफ एच पॉजिटिव आयन को एसिड डोनेट करेगा, जो कि उसकी पोलैरिटी पर डिपेंड करेंगे, तो हम कहेंगे कि वो एक मोनोबेसिक या डायबेसिक या ट्राइबेसिक एसिड होगा। अकॉर्डिंग टू रिनेस कंसेप्ट, बेसिस स्पीशी व्हिच हैज द एबिलिटी टू डोनेट OH नेगेटिव आयन इन एक्वस मीडियम, व्हाट इज द बेस, बेसिस स्पीशी व्हिच हैज द एबिलिटी टू डोनेट OH नेगेटिव दैट इज हाइड्रोक्सिल आयन इन द मीडियम, इट इज कॉल्ड अ बेस। नाउ रिमेंबर, वी आर फेमिलियर विद सर्टेन बेसिस लाइक NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड, KOH, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, CaOH whole 2, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, MgOH whole 2, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, AlOH whole 3, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। दीज आर दी बेसिस व्हिच आर यूज्ड बाय अस। फॉर एग्जांपल NaOH और KOH आर यूज्ड इन स्पॉनिफिकेशन फॉर सोप फॉर्मेशन। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज कॉल्ड स्लेट लाइम, इसे हम एसिडिटी ऑफ सॉइल को कम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इज कॉल्ड मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, इट इज यूज्ड टू ट्रीट दी एसिडिटी ऑफ स्टमक, एसिडिटी ऑफ स्टमक के लिए हम इसे इस्तेमाल करते हैं। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जेलेटिनस इन नेचर होता है और इसे हम जो वाटर ट्रीटमेंट है, रॉ वाटर ट्रीटमेंट, वाटर के प्योरिफिकेशन, उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये बेसिस हैं, लेकिन जनरल रूटीन लाइफ में इन वन वे आप अगर कहीं ना कहीं इस्तेमाल होते हैं। अगर आप इनका ऑक्सीडेशन रिएक्शन देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप NaOH को देखें, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर H2O इट एनाइजेस एज Na पॉजिटिव प्लस OH नेगेटिव। याद रखें, ऑक्सीडेशन के लिए बॉन्ड क्लीवेज हमेशा उस पॉइंट से होती है जहां पर या आयनिक बॉन्ड एग्जिस्ट करता हो या पोलर कोवेलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट करता हो। एसिड्स पे जब हम बात कर रहे थे तो हम एनालाइज कर रहे थे जहां ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में पोलर कोवेलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा था। यहां अगर हम बात कर रहे हैं तो सोडियम मेटल है और OH हाइड्रोक्सिल नेगेटिव आयन है, ये नॉन मेटालिक रेडिकल है, तो इनके दरमियान आयनिक बॉन्ड बना हुआ है। और जैसे ही आप किसी आयनिक सब्सटेंस को पानी में डाल देते हैं, वो फौरन से सेपरेट होता है इनटू आयंस, इट इज कॉल्ड आयनाइजेशन। जैसे NaCl है, NaCl को आप पानी में डालें तो फौरन Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आप इसको देखें आप, तो ये क्या कर रहा है, आपको एक हाइड्रोक्सिल आयन प्रोड्यूस कर रहा है, दैट इज व्हाई इट इज अ बेस। लाइकवाइज अगर आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का स्ट्रक्चर लेते हैं, इट हैज टू हाइड्रोक्सिल आयंस। When it has two hydroxyl ions, it will be arises in water as calcium plus 2 plus 2 OH negative ions. यहाँ पर ये आपको दो hydroxyl ions provide करके दे रहा है। अगर आप aluminium hydroxide का structure देखते हैं, AlOH whole 3, जब ये water में arise होता है, तो ये Al plus 3 plus 3 OH negative देता है। इसका मतलब ये हुआ कि ये 3 OH नेगेटिव देने की वजह से अगेन बेस के तौर पर एक्ट कर रहा है। सो बेसिस आर दी सब्सटेंसेस व्हिच हैव द एबिलिटी टू डोनेट या टू प्रोड्यूस हाइड्रोक्सिल आयंस इन एक्वस मीडियम। नाउ इस तरह हमने एसिड पे टर्म बोली थी कि कोई एसिड जितने नंबर ऑफ अनएजेबल एच पॉजिटिव आयन रखता है वो उसकी बेसिसिटी कहलाती है। लाइकवाइज वी यूज द टर्म एसिडिटी ऑफ बेसिस। व्हाट इज इट? It is the number of ionizable hydroxyl ions provided by a base. Number of ionizable hydroxyl ions provided by a base, it is called its basicity. अब जिस तरह हम NaOH की बात कर रहे हैं, NaOH चूंकि एक hydroxyl ion provide करता है, तो एक hydroxyl ion provide करने की बुनियाद पर हम इसे कहते हैं, it is called mono acidic base. Why it is monoacidic? Because it produces one OH negative ion. Likewise, calcium hydroxide की structure को हमने देखा, तो ये क्या कर रहा है? चूंकि दो OH produce कर रहा है, तो हम इसे कहते हैं, it is called diacidic base. चूंकि aluminium hydroxide upon ionization तीन hydroxyl ions produce कर रहा है, तो हम कहते हैं, it is triacidic base. So basicity, acidity of base, it is the number of ionizable hydroxyl ions provided by that base. So there are variety of bases like NaOH, KOH, ammonium hydroxide. These all are monoacidic bases. Calcium hydroxide, magnesium hydroxide, barium hydroxide, beryllium hydroxide, zinc hydroxide, copper hydroxide. These all are diacidic bases. Aluminium hydroxide,
ferric hydroxide, these all are triacidic bases. Now, this was the most simplest concept about the acid bases, that is Arrhenius concept. One limitation with it is to explain the acidity or basicity of a species, medium water is necessary. इसका मतलब है कि Arrhenius concept की limitation ये है कि aqueous medium की मौजूदगी अगर आपको ना हो तो आप किसी भी substance का acidic या basic behavior नहीं बता सकते. So इस limitation ने हमें मजबूर कर दिया है कि वो substances जो या तो ionic bond रखते हैं या जिनके पास polar covalent bond है, सिर्फ उनकी acidity या basicity हम इस concept से explain कर सकते हैं. अब इस concept की इस limitation को overcome करने के लिए हम बाद में later concepts को लेकर आए. So limitation of this concept is it explains the acidity or basicity of a substance only in aqueous medium. Without the availability of aqueous medium, we can't determine the acidity or basicity of any substance given. Thank you for watching.